And welcome back. I am with the very pretty Fatma Zahra Malik. Assalamualaikum. You look very nice. Thank you very much. I like you in you know, such shalwar kameez. Yeah, I don't know what they are, but you know, you look nice. Thank you very much. Very nice, mashallah. And we have got Miss Faryal Lagari with us. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I'm good. How are you? I'm good. Thank you so much. Bahut bahut shukriya for coming. And you've got a brand called Fahar Designs. Fahar. Yeah. Fahar Designs. Ji. Wow, I love the title. Thank you. Dikha dijiyega. It's beautiful. Fahar mean? Okay, so I always knew I wanted to get into design and fashion. Okay. तो हमेशा मेरे दिमाग में था कि एक ब्रांड होना चाहिए क्लोदिंग लाइन जो सब ख़वातीन रिलेट करें उनसे. तो अगर आप लोगो भी देखें तो it has a very feminine, yes, elegant vibe, yeah, which appeals and is relatable to women. So basically जब मैं सोच रही थी कि नाम क्या होना चाहिए मेरे दिमाग में माइंड में फॉर हर का फ्रेज बस था इट शुड बी फॉर हर तो वो शॉर्टन होके फहर बन गया सो दैट इज व्हाट द ब्रांड इज ऑल अबाउट इट्स अबाउट द फेमिनिन वाइब एंड बीइंग एलिगेंट एंड रियली एनहांसिंग योर फीचर्स एज अ वुमन. Very so nice. When did you start this? Kab shuru kiya? Very recent actually. It's okay. Only been 10 months. Oh. Yeah. Not that recent. I mean I'm sure ki aapne gone through your loops and holes. Acha to kya kaisa lagta kis tarah se shuru kyun kiya tha? Kya uske piche koi kahani hai? Kya hua tha? Inspiration kya mili? Okay, so I have always been my mother is a designer. So I have always been around that kind of culture and design and What's art. What's her brand called? She doesn't have a brand, okay, but she would do it for her friends, right, and her for close relatives. So unse hi inspire hoke maine shuru kiya tha. Then I studied it. I worked at Gul Ahmed. Very nice. So now I've started my own brand. So that's amazing. I just want to say ki Faryal bahut talented hai. Ye pehle bhi aa chuki hain show pe aur inke saath humne Soul Foods pe jo ki ek organic food ka brand hai. Bahut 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 acha brand hai. Us pe humne show kiya tha. To aapko mushkil lagta hai aap do brands leke chal rahi hain? एक फूड का है कम्प्लीटली डिफरेंट और एक फैशन यू नो यू हैव टू कॉन्स्टेंटली नो कि इन क्या है आउट क्या है तो मैनेज कैसे करती हैं ये दोनों. बहुत टफ हो जाता है बट आई लव इट सो मच कि मैं कर लेती हूँ तो आई थिंक वो बहुत इंपॉर्टेंट है जो भी आप लेंगे एज योर करियर यू शुड एंजॉय डूइंग इट. ऑफ कोर्स तो आई थिंक कितना टाइम आप इस पर लगाती हैं और कितना टाइम उस पर लगाती हैं. I mean, because I was just thinking कि एक साथ दो दो चीजें करना और वो भी क्रिएटिव चीजें करना और दोनों चीजें बहुत क्रिएटिव हैं दोनों चीजें बहुत क्रिएटिव हैं तो ये किस तरह से मैनेज होता है. प्लानर लेना है आपने. That's what people keep telling me all the time. Organization और plan करना है दिन. तो your days are usually spoken for. My days are all over the place. All over the place. Oh my God. See, I think I struggle with time. I struggle with time so much कि मैंने अब सोचना ही छोड़ दिया है कि मैं कभी organized हो सकता हूँ. हाँ मैंने भी time management नहीं हो सकती. I think I'm highly organized. Yeah. Still मुझे लगता है कि मेरे पास दिन के अंदर 50 घंटे होने चाहिए to do the things that I do. I mean because मेरा run around इतना है फिर उसके बाद studies हैं फिर उसके बाद ये shows हैं फिर उसके बाद clinic है clinic के बाद अब एक brand है मतलब it's horrible. And then you know you've got family. Thank God. But, you know. Oh, my family lives abroad. Thank God. No, didn't mean that. Family वापस आए. Didn't mean that. I'm just saying कि बड़ा मसला होता है ये बहुत मसला होता है to find time. अच्छा तो आप किस तरह से ये inspiration draw कर because if I understand a bit about you I think ये खुद आप design करती होंगी. जी. Okay. So I have a process. हर डिज़ाइनर का डिफरेंट प्रोसेस होता है. कुछ ड्रेपिंग और पैटर्न मेकिंग से शुरू करते हैं. मी पर्सनली आई लाइक टू रिसर्च माई इंटरनेशनल ब्रांड्स इंटरनेशनल रनवे लुक्स एंड व्हाट इज़ ट्रेंडिंग. तो उनसे ही इंस्पायर होके मैं अपने खुद एस्थेटिक्स डाल के एक क्रिएटिव लाइन बनाती हूँ. तो विच ब्रांड्स और विच डिज़ाइनर्स वुड यू से इंस्पायर यू a lot internationally or even locally jo bhi. Oh, there are a lot of few designers who do real great work. I really enjoy Tom Ford. I enjoy Oscar de la Renta. I also like Vera Wang.
So these are designers. Yeah, I like Tom Ford ke glasses I wear and I wear perfumes. I knew you would say something about Tom Ford. Tom Ford or Armani ki agar aap naam lena. Yeah. Haan. So Sahir will definitely check. But my favorite perfume is Creed Aventus. Wo mera favorite perfume hai. Aur acha I use mixture of perfumes. Main 7 8 10 12 perfumes lagata hu. But mera pehla aur aakhri spray jo hota hai, that's Creed Aventus. I like Creed Silver Mountain Water. I think that's also really good. That's also really good. But you know, मैंने आपकी जो aesthetic है, I can see कि बहुत soft, feminine, Oscar de la Renta. मतलब, but how do you adapt that aesthetic from abroad, from these international designers? वो आप locally उसको कैसे West से आप East में कैसे? Okay, so जब designer design करता है, तो mind में रखना है कि body types कैसी हैं. So हमारे जो where we are from, the pear shape and the hourglass shape is the common body type. Yeah, no one over here is a skinny tall model, and that's okay. I think designers को इस पे तवज्जो देनी चाहिए. Yes, actually, and I feel के I do put a lot of emphasis on it. जैसे अगर pear shape body है तो जो आई है ना वो सिमेट्री ढूंढती है, वो प्रोपोर्शन ढूंढती है, तो फिर एस्थेटिक फील आती है किसी चीज़ से. अच्छा, कोई मानने को तैयार ना हो कि वो पेयर शेप है तो फिर क्या करें? Well, do you struggle with that sometimes? No, actually, no. People who come to me, my clients, they really trust me. Okay. Yeah. So I don't really struggle with that yet, but I can see where it would be an issue. But there are so many designs जो complement करे किसी भी body type. Any body type is not a wrong body type. Yes. Go ahead. Okay. So I want to ask, अगर आपकी pear shape body है, for example, आपके hips थोड़े से wide हैं, ऊपर से आप पतले हैं, तो किस तरह की आपको cut या silhouette पहननी चाहिए शलवार कमीज में to look proportionate? Okay. ज़्यादा जैसे proportion we need a balance. तो अगर आपकी hips wide हैं तो आपके शोल्डर्स नैरो हैं तो उनको एनहांस करना है. किस तरह? तो आप काम डाल सकते हैं, एम्बेलिशमेंट डाल सकते हैं, प्लीटिंग के तौर पे भी हो सकता है, वॉल्यूम क्रिएट हो सकता है. तो जब आंखें ऊपर जाएं, यस, नीचे ना जाएं, यस. Never thought of that. Interesting. I'll show you the designs and I'll guide you. Achha, ek cheez we'll go there. Then you tell us ki ye kis tarah. This is an art, Achha, mujhe ek cheez puchni hai. Bahut silly question hai, but I want to ask this. Okay. Mujhe ye bataiye ki kya kuch colors aise hote hain jo body type ko hide kar lete hain? कुछ जी. मतलब अगर मैंने ये सुना है कि अगर आप डार्कर कलर्स पहनते हैं तो वो आपको थोड़ा सा सिलिंड्रिकल या स्लिम दिखाते हैं, और अगर आप लाइटर कलर पहनते हैं थोड़ा सा आपको ब्रॉड दिखाते हैं. इज दैट ट्रू? यस, दैट इज ट्रू. ओके. फॉर इंस्टेंस, ब्रॉडर वुमेन शुड वेयर डार्कर कलर्स एंड शुड वेयर स्लीव्स. दे शुडंट नेसेसरली गो फॉर इन कट और हॉल्टर्स, क्योंकि वो ज्यादा डिफाइन हो जाती you है बॉडी. यू हैव टू टेल मी लाइक लेमन टर्म्स में हॉल्टर क्या होता है. ओके. जैसे हॉल्टर जो है, अगर आपका स्लीवलेस जानते हैं, राइट? तो स्लीवलेस हॉल्टर इज मोर इन कट स्लीवलेस, तो वो ज्यादा शोई होता है. एक और बॉडी टाइप जो कि बहुत कॉमन है इज द एप्पल, सो स्टमक बहुत सारा ज्यादा होता है, मगर लेग्स एंड आर्म्स क्वाइट स्लिम. तो इसको किस तरह छुपाया जाए? सो एक काम करते हैं, अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं ब्रेक ले लेता हूं. ब्रेक के बाद इसी क्वेश्चन से शुरू करेंगे. परफेक्ट, मे बी एंड वी कैन गो देयर एंड यू कैन शो अस कि किस तरह के कट्स पहनने चाहिए फॉर व्हाट बॉडी टाइप. लेट्स सी, आई एम श्योर कि आपके पास एप्पल कट्स के लिए होंगे, पेयर कट्स के लिए होंगे. फॉर ऑल आई कैटर टू ऑल. देयर यू गो, देयर यू गो. तो अगर आपकी बॉडी टाइप कोई भी है, अगर फर्ज कीजिए कि आपकी टमी जो है वो है, और या टमी जो है वो या मैं आई डोंट नो व्हाट टू से, ऑल बॉडी टाइप्स आर ऑल बॉडी टाइप्स, दैट्स इट. आई हैव टू बी पॉलिटिकली करेक्ट. या देयर यू गो, दैट्स इट, दैट्स इट. ऐसा ना हो कि कहीं क्या knowing me chhota sa break hai to break ke baad mein rehta hai. All right, ji, once again welcome back, and I am going to be standing here with Fatima, and ji bataiye mujhe kya hai, shuru kare. Okay, so let's start with the pear shape jo main baat kar rahi thi. अगर आपके शोल्डर्स नैरो हैं, I'll take it out and you can just tell us about it. There you go. अगर आपके शोल्डर्स नैरो हैं और हिप्स वाइड है, सो दिस इज एन आइडियल टाइप ऑफ कट वेयर यू आर फोकसिंग के ज्यादा काम ऊपर है, या तो आप प्लीट्स ऐड कर सकते हैं ऊपर, तो वो
जो अटेंशन है आंख की वो ऊपर की तरफ आती है. आई लव द कलर्स एक्चुअली. थैंक यू समर्स आर कमिंग एंड वी हैव स्टार्टेड यूजिंग दीज पेस्टल्स तो आई थिंक बहुत खूबसूरत लग रहा है. पिंक इज अ फेवरेट ऑफ एवरी गर्ल आई फील. ओह इज इट. व्हाट आई थिंक सो. ओके इट्स फेमिनिन एंड सॉफ्ट. इट्स फेमिनिन सो बट आल्सो वी नेक्स आई फील मेक यू लुक अ लिटिल बिट स्लिमर. Especially if you were, yes, for like जो आप बोल रही थी apple shape. Yeah. Apple shapes के लिए V's are very important क्योंकि they take. So this is for apple. This shape. Is for pear. This is for pear shape. Okay. Pear. Apple could be apple. Something like a kaftan. Oh, what is it called? A kaftan. Kaftan. Okay. A kaftan. तो इसमें जो है we have आपको basically क्योंकि apple shape का ये है के वेस्ट डिफाइन नहीं होती है एप्पल में तो आपने डेफिनेशन देनी है. तो यू सी जो ऊपर से बैगी हो और हल्का सा डिफाइन करे वेस्ट को तो वो इल्यूजन बनता है कि आपकी पियर शेप्ड बॉडी है. okay. नहीं आर ग्लास शेप बॉडी है. तो आप बेसिकली एप्पल के लिए समथिंग लाइक दिस बैगी फॉर एप्पल जो जैसे एक डॉलमन कट भी होता है जो आपके स्लीव्स और आर्म्स हैं वहाँ से फिटेड होता है और फिर बैगी होता है. Ah, that's called a dolman cut. जी, so for apple shaped people, that is more appropriate. अच्छा, एक काम करते हैं, अगर हम इसको यहाँ थोड़ा सा hold कर लें, I'm going to go and walk over to the model that there is, और मुझे थोड़ा सा आप ये बताएगा, थोड़ा सा बेटा आप इधर हो जाइए, ऐसे हो जाए, बस, that's it, thank you very much. थोड़ा सा मुझे इसको explain करना शुरू कर दीजिए. We'll start with, नीचे से, we'll start there. एंड देन मुझे बताइए थोड़ा सा जरा ये किस तरह से है, क्या आपने इसके पीछे थॉट प्रोसेस क्या है एंड ये किस चीज़ के लिए यूज़ हो सकता है. ऑलराइट, तो ये है फॉर्मल आउटफिट. ये इंस्पायर हुआ था हमिंग बर्ड्स से. सो हमिंग बर्ड्स एक ऐसी टाइप ऑफ बर्ड्स हैं जिनकी विंग्स बहुत खूबसूरत हैं. तो अगर आप डिटेल्स में जाएँ तो मैंने मेरा मेरा एस्थेटिक सेंस जो है मैं 3D पे फोकस करती हूँ. okay. मुझे पसंद है 3D चीज़ें. अच्छा, आपने बनाया हुआ भी है ना उसमें? जी, तो मैंने कामदानी का विंग बनाया हुआ है और वो 3D लुक दे रहा है. फिर अगर आप डिटेल्स और से गौर करें जो ब्लॉसम्स हैं जिस पे हमिंग बर्ड है उसकी भी मैंने नेट कपड़ा यूज़ किया और उसका 3D फ्लावर्स मैंने बनाए हैं. सो और ये सब फॉर्मल ही है. आपको पता है रिसेंटली दे हैव डिस्कवर्ड दे आर अमंग्स द फ्यू बर्ड्स They can fly backwards. Yes. Oh, wow. They can. Yeah. They can. मतलब वो पीछे जाके उड़ सकते हैं. It's a beautiful bird, actually. इसकी जो features हैं बहुत ही interesting हैं. Go ahead. No, it's a stunning outfit. मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि अभी summer season आ रहा है. We're going towards March. We're going towards spring. जी. So कुछ colors या silhouettes, cuts जो कि अब fashion में आने वाले हैं. जी. Okay. So for 2020 जो कलर्स इन हैं वो है येलो. येलो का ये मैरी गोल्ड रंग जो है और एक बहुत ही लाइट पेस्टल येलो का भी बहुत इन होगा. अच्छा फिर यार मुझे एक चीज़ जरूर आपसे पूछनी थी, ये जो है एन आउटफिट लाइक दिस ये कहाँ पर पहना जाए, कौन से ओकेजंस के लिए बेहतर? ये दिस इज़ अ फॉर्मल, सो ये शादी के इवेंट्स पे पहना जा सकता है, big events के पहना जा सकता है. And I'm going to ask you a very silly question again. Just want to know कि क्या ये तमाम body types के लिए है? Okay, so I think ये perfect है हमारी model के लिए क्योंकि हमारी model जो है इनका body type है inverted V. जो इनकी जो है shoulders broad है, उनकी जो waist hips हैं narrow हैं, तो ये cut A line है. Okay. तो ये इनको definition दे रही है नीचे. ठीक है. वो हिप्स को डिफाइन कर रही हैं, वो इल्यूजन दे रही हैं कि लेकिन कोई पेयर शेप है तो वो इसको नहीं पहन सकता. पहन तो सकते हैं बट मैं थोड़ा उनको अल्टर करके दे दूंगी, जैसे काम में ज्यादा काम ऊपर बढ़ा दूंगी ताकि फोकस वहां चला जाए. ओह अच्छा, तो ये इल्यूजंस होते हैं जो आप खुद क्रिएट करते हैं. जी, अगर जैसे एप्पल टाइप है तो एप्पल बॉडी टाइप है तो वो उसके लिए भी फिर आप क्या करेंगी? उसके लिए फिर मैंने कट चेंज करना होगा. अच्छा, मुझे फॉल वाला फैब्रिक यूज करना होगा तो ड्रेपिंग अच्छी हो एप्पल शेप पे. ओके ओके. एंड जो जैसे अभी समर आ रहे हैं तो समर वेडिंग्स के लिए समथिंग लाइक दिस, दीस कलर्स, इस तरह के कट्स इन फैशन? जी, समर में लाइटर टोन ज्यादा पहने जाते हैं, प्रिटी पिंक्स हो गए, पीचेस हो गए, सिल्वर हो गया, सो दीस कलर्स वर्क. और विंटर में तो डार्कर द बेटर, फैब्रिक भी वेलवेट भी हो सकता है. बट आपकी प्राइसिंग क्या है? बिकॉज दैट्स गॉर्जियस बट
कितने का है? ओके, सो माय प्राइसिंग वेरीज. फॉर फॉर्मल्स दे आर बिटवीन 60 to 80, ओके, एंड माय कैजुअल्स आर बिटवीन 3 to 6. 3 to 6, या या. फॉर एग्जांपल कैजुअल इज इसमें जी, कैजुअल का ये है दैट देयर इज नॉट लाइक इट्स नॉट भारी लाइक अ फॉर्मल, यू सी. सो आई कैन प्ले विद फैब्रिक, विद द कट. अच्छा, एम आई स्ट्रेंज लाइक दैट? बिकॉज़ मुझे ना ये जो नॉन लाइक something like this or this जी. or something like this जी. मुझे ये बहुत अच्छे लगते हैं. I'm sure कि ये भी बहुत अच्छे होते होंगे. ये शादी पे नहीं पहन सकते. ये आप नहीं पहन सकते. And because मैं शादी में दुनिया में किसी की शादी पे भी जाऊँ, मेरा एक ब्लैक शलवार कमीज होता है, मैं वो पहन के चला जाता हूँ. Because आप भाई हैं. अच्छा, I'm भाई. Yes. That's it. I'm भाई. So, not that. Thank you very much. हम भाई नहीं हैं. I swear, मैं ज़िंदगी में शायद जितनी भी अवल तो जाता नहीं शादियों पे, और अगर मैं जाऊँ भी, I've got this one, I've got few black shalwar kameez, I wear that and I just go. I think for men, it's easier. Two silhouettes or well cut and that's it. Yeah. But for women, it's different. Yeah. Like you know, and then you can't even repeat. अब एक दफा ये पहना, तो then we have to buy something else. अच्छा, शादियाँ मेरे ख्याल में normally ऐसी हो रही होती हैं कि Fridays को होती हैं या Saturday Sundays को होती हैं. तो आप मेरे पास तो Saturday Sundays तो they're the most busiest. Time ही नहीं होता. तो उसमें आप you would want to find something comfortable. अच्छा, जैसे comfort की बात जब आ जाती है, तो ख़वातीन जब इस किस्म की ड्रेसेस पहनती हैं तो क्या वो कंफर्ट भी तलाश करती हैं या दे कैन? आई थिंक जब फॉर्मल की बात होती है वो कंफर्ट नहीं ढूंढती. नहीं, द बेटर द नाइसर लुकिंग इट इज़, द मोर अपीलिंग इट इज़, वो उस पे जाती हैं. बट व्हेन इट कम्स टू कंफर्ट तो फिर एवरी डे वेयर में है. और ये ज़्यादा लोग ख़रीदते भी हैं क्योंकि कैजुअल्स की आपको ज़्यादा ज़रूरत होती है, फॉर्मल की आप इन्वेस्ट कर लें एक बहुत ही. एक और सवाल मेरा पे, ये मुझे बताइए कि ये जैसे आपने बताया 60 to 80 thousand फर्ज कीजिए, और कुछ लोग अफोर्ड नहीं कर सकते जी, लेकिन उनको चाहिए भी, उनको फर्ज करें उनका बजट 25-30 thousand है जी, तो देन व्हाट आर यू गोइंग टू? देन आई कैन कस्टमाइज्ड अकॉर्डिंग टू देम. ओके, फ्लेक्सिबल होना चाहिए फॉर डिज़ाइनर्स, क्योंकि इफ़ यू केटरिंग टू एवरीवन तो उनके बजट के हिसाब से तो वर्क करना चाहिए. व्हाट अबाउट दिस, आप वेस्टर्न्स भी करती हैं? जी, मैं वेस्टर्न्स करती हूँ, और दिस इज परफेक्ट फॉर द आर ग्लास शेप. जो आर ग्लास शेप है, उनकी वेस्ट जो है सबसे नैरो इज द कोका कोला बॉटल शेप. कोका कोला शेप, एग्जैक्टली. सो वेस्ट आपको डिफाइन करना चाहिए, तो बेल्ट अगर आप पहने तो अच्छा लगता है. एंड सो क्वेश्चन, हाउ मच वुड दिस कॉस्ट? दिस इज 8000. 8000, या इट्स नॉट बैड. नो मैन. अच्छा, पहले एक जमाना था जब अगर कोई मुझे बोलता था 8000 तो मैं कहता बहुत महंगा है. But then now realize कि ये तो normal आप लोगों के आते हैं इतने के. Exactly. इतने के तो normally होते हैं. मुझे एक छोटा सा break लेना, break के बाद इसको continue करते हैं. छोटा सा break है, वो भी right back. अच्छा, I'm always intrigued by Olive. तो ये थोड़ा सा जरा मुझे बता दीजिएगा कि ये क्या है, किस तरह से है, और आपने इसको कैसे design किया? Aesthetics are all about 3D work. I like to experiment with 3D work. Okay. तो मैंने ये use की है डोरी. Okay. और डोरी की ही embroidery है. तो very कोई nice. thread नहीं है, बस डोरी को use करके. Okay. जो वो कारीगर हैं, उन्होंने ये embroidery create की है. So you come up so, with you come up with these designs motives, yourself? जी, जी. Okay. The motives I do come up with, and I add a little bit of a cut. या कुछ डिजाइन ऐड करती हूँ, जैसे अगर आप ये कफ देखें, इट्स वेरी नाइस. ओह नाइस. सो इट हैज अ डिटेल. या हाउ मच वुड समथिंग लाइक दिस कॉस्ट? ये कितने का होगा? सो दिस वुड बी फॉर अबाउट 4000. 4000, वेरी नाइस. एंड आपके डिजाइंस कहाँ ऑर्डर कर सकते हैं? तो इंस्टाग्राम पे मैं हूँ, एंड फेसबुक. सो ऑनलाइन कैन बी थ्रू दैट. और जी, और मैं एग्जीबिशंस भी होस्ट करती हूँ, तो जब भी मेरी एग्जीबिशन होती है तो फिर मैं पेज पे डेफिनेटली उसको प्रमोट करती हूँ. तो फहर इज FEHER इज वेयर वी कैन फाइंड यू. यस, फहर डिजाइंस. ऑर्डर्स पे कस्टमाइज्ड चीजें भी आप बनाती हैं? जी, कस्टमाइज भी मैं बनाती हूं. थोड़ा सा इसका बता दीजिएगा जी. और ये आप प्राइस मत बताइएगा. Okay. ये टेस्ट होगा फातिमा का. फातिमा विल टेल यू. ओके, ऑलराइट. ओके, अमेजिंग. ओके, लेकिन बताना नहीं आप. यू वांट मी टू होल्ड इट? श्योर. ओके, वी ऑल कैन स्टैंड. बता दीजिए थोड़ा सा, बिकॉज़ आई लव दिस, बहुत खूबसूरत है. नाउ दिस इज वेरी प्रिटी. थैंक यू. थोड़ा सा बता दीजिए इस डिजाइन के बारे में. सो दिस इज अगेन, दिस
this shisha ka trend aaya tha beech mein, so I was really inspired by it and I tried to work accordingly. And what in my mind, again, I was thinking about women who are on jaise apple shape bhi ho gaya. So ye kya kar raha hai, ye aapko length de raha hai because laces are vertical. So jo bhi short bhi hai koi ladki to wo lamba lambi lagegi. Okay, amazing. Acha Fatima kitne ka hoga? 6,000? No, it's not 6,000. Yeah, around that. You looked at it. No, there's no tag. No, man. What do you mean? I mean, aisa to nahi hai yaar, kabhi kabhi main bhi sahi bol sakta hu. So, what okay, is all right. That's very interesting. Ji, yeah. Model so, pehna hai. This is another modern design I have created. So, this for me was again for pear-shaped structure. I love the sleeves. The sleeves are very interesting. So, aapka focus jo hai sleeves pe hi jayega, creating the illusion ke aap proportionate hai. So, this is what I thought of. And also, like मैंने पहले बोला था, मैं trends को बड़ा follow करती हूँ. तो ये जो sleeve है, ये काफी in है 2020 में. तो उसको मैंने create करके अपनी इस sleeve को कहते क्या हैं? Is the sleeve doesn't really have a name, okay. But it is a voluminous sleeve with a cuff. I really like it. Thank you. तो I really like जिस तरह आप western elements डाल रही हैं शलवार कमीज में and yet it's so eastern and it's gorgeous. अब ये जब मैं देख रहा हूँ ना तो मुझे लग रहा है कि ये सबको पहनना चाहिए. उसका reason ये है because I think it looks so comfortable. So comfortable. It is comfortable. It's amazing, trendy, comfortable, and I love the shoes as well. I don't know kiske shoes hain, but you know, shoes are there, so it's really nice. Acha, something like this is how much? Something like this is again 8 ki taraf. 8,000. So, aap 3,000 se aapka shuru hota hai. Ji. And then wo 3 to 6 are casuals. Then 6 onwards, aapke semi-formals hain. Semi-formals. Very nice. Okay. So, I have a question for you. Shall we? Yeah, please. Thank you very much. बहुत बहुत शुक्रिया. You know, इतने सारे brands आ रहे हैं, especially when it comes to clothing. What do you have to say about the competition? कभी ऐसा feel होता है कि market इतनी saturated हो रही है और बहुत सारे designers भी हैं. मैं बहुत लोगों को जानती हूँ who are looking forward to come in the market. जी. So it's true कि market काफी saturated है, but अपनी uniqueness, अपना aesthetic आपने डालना है as a designer, and I think that's what. And I think women always find reasons for you know to shop. Very true. I'm sorry, but this is very true. You know, you guys do. You guys do. It's true. You guys do. I mean, depression है तब भी है, खुशी है तब भी है. Oh, that's not true. Oh, come on, what's not true? Listen, I have male friends who are also shopaholics. Okay. Mr. I wear a new watch every day. Okay. She's right, Messi. There are few things. For past 2 years, I've stopped buying watches. उससे पहले इतने खरीद ली कि अब बोला कि जगह नहीं है बंद करो. देखिए मुझे दो चीजों का बहुत शौक है. एक watches का मुझे पागलों की हद तक शौक है. मैं watches लेता हूँ और perfumes लेता हूँ. Sunglasses का एक जमाने में बहुत शौक था, craze था. तो हमें कपड़ों का शौक है. Very true. लेकिन for some odd reason, I think अब वो सारे के शौक जो हैं वो खत्म हो गए. अब for the most part मैं बांट देता हूँ, घड़ियाँ बांट देता हूँ, चश्मे बांट देता हूँ. अब whoever wants to take it, they can take it. Very nice. मुझे हमें भी दे दें, you know, we're always here, you know. If you want to wear men's watches, yeah, sure. Your collection, yes, why not? Why not? Sell as it long as eBay. As long as you don't turn around and sell it. No, no, because one of my friends actually did that. So that was really bad. That was really bad. No, was, that's not all. I was wearing one of the watches. He liked the watch, so I gave it to him. And then, you know, 2 months later, he goes, "Yaar, main toh bech di." Maine kaha, "Hain? Bech di." No, but your designs are very nice. I think बहुत elegant हैं और again फहर online लोग आके खरीद सकते हैं और appointment भी ले सकते हैं to come see you, customize and order something. If they're in Karachi, yes, but जो Lahore, Islamabad and all over online ही होगा. Or if I'm having an exhibition there, तो then they're more in. Any upcoming exhibitions जो आप mention करना चाहेंगी? Probably in Eid I will have an exhibition. Perfect. Thank you so very Amazing. Much. Bahut, bahut shukriya. Bahut, bahut shukriya for being here. Lovely designs and wish you the very best. So please do come again. Please do come again. Inshallah. I'll start something else and then I'll come. Inshallah. That is the spirit of an entrepreneur, a modern woman of the 21st century.
we're going to take a break.